न्यूज टाइम रे नजर पकांतु आज टॉप 10 खबर पर। भुवनेश्वर मुख्यमंत्री विशाल रोड शो यूनिट 6 गंगनगर शिशु भवन छक जाए शोभायात्रा। खलिकोट राजनीतिक हिंसा गड़िला मुंड दुख प्रकाश कले मुख्यमंत्री हिंसा नियंत्रण करने को सीओ को कड़ा निर्देश 144 द्वारा लागू होगा 8 गिरफ। राजधानी में जेपी नड्डा रणहुंकार माउसीमा मंदिर ठारू लिंगराज मंदिर पर्यंत कले रोड शो सांगरे थिले भुवनेश्वर सांसद और एकाम्र विधायक प्रार्थी सेपटे पद्मपुर कहले राजनीतिर परिभाषा बदलाई मोदी। ओडिशा रे आईसीसी सभापति मल्लिकार्जुन खड़गे कहले ओडिशा आम पई महत्वपूर्ण बीजेडी बीजेपी मध्य रही भित्री संपर्क फुलबाणी महासमावेश में बर्षिले खड़गे। झारसुगुड़ा प्रचार मंग धरिले ओम बिरला राज्य में डबल इंजिन सरकार हेबा नै दृढ़ोक्ति प्रकाश। महिला कर्मी को गुरुमंत्र देले जेपी नड्डा बीजेडी को कले समालोचना कहले बीजेडी सरकार भोट पाई लांच दिए समय आसी बाय बाय कर। पश्चिम ओडिशा रे 2 बीजेपी मुख्यमंत्री मानक हाई वोल्टेज प्रचार तलसरा रे छत्तीसगढ़ मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय और बनाई रे आसाम मुख्यमंत्री हिमंत विश्व शर्मा बीजेडी को आक्रमण। अनुभव महांती को मिलिला आश्वस्ति गिरफ उपरे रोक लगाइले हाईकोर्ट वर्षांक एतला आधार रे होइतिला वारेंट जारी। बीजेडी को बाहुडिले रमारंजन बलियार सिंह बीजेपी इस्तीफा देवार किछि घंटा मध्य धरिले शंख सत्यवादी आशायी थिबा बेले टिकेट मिल नथिबारु दल छाडिथिबा चर्चा कहले जाग्रत प्रहरी भाबे माटी पाई लढिबी। आहुरी 5 दिन रहिबो कालबैशाखी प्रभाव 19 तारिख रु फेरिबो ग्रीष्म प्रभाव 31 रु छुइबो मौसुमी सूचना देला आंचलिक पाणीपाग विभाग। अधिक खबर पाई लॉग इन करंतु www.etvbharat.com।